Hello everyone, how are you all? I hope all of you are doing very fine. I am Swati Kumari, the teacher of DAV Public Schools ACL Grady. Children, now you all are thinking that why am I here today? I will tell you later. Before that, I want to ask few questions. Tell me, which is your favorite subject? Hindi, Maths, Science, Social Science, Sanskrit and English. Now tell me, how many of you enjoy reading English? Kitno ko yahan English padhna acha lagta hai? How many of you? Very few. Very few. Okay. You know what? Actually, who don't want to read English, they don't know what is the use of English. And they are thinking that why should learn English? Hum log ko English kyun padhna chahiye? Uska zarurat kya hai padhne ka? I will tell you later. Before that, one question more. Tell me, what you want to become in your life? Engineer, doctor, inspector, policeman, astronaut and more. Suppose that you have become a successful engineer. Aap ek bahut successful engineer ban gaye ho. आपको अपने प्रोजेक्ट के काम से तमिलनाडु भेज दिया गया है. यू हैव बीन सेंट इन तमिलनाडु फॉर योर प्रोजेक्ट. इन विच लैंग्वेज द पीपल ऑफ तमिलनाडु विल टॉक? तमिल ना? देयर यूज तमिल ना? यस. यू नो तमिल? यू डोंट नो तमिल? देन हाउ विल यू टॉक टू देम? हाउ विल यू इंटरेक्ट विद देम? आपको तमिल नहीं आती है, उनको हिंदी नहीं आती है, तो आप उनसे बात कैसे करोगे? बात तो करना जरूरी होगा ना. देन दैट्स वाई इफ यू लर्न इंग्लिश यू कैन इजिली टॉक टू देम एंड इजिली कम्युनिकेट विद देम. करेक्टेड? दैट्स वाई एक्चुअली इंग्लिश इज अ वर्ल्ड वाइड लैंग्वेज विच इज नोन टू ईच एंड एवरी पर्सन ऑफ दिस वर्ल्ड. इस दुनिया में हर कोने में इंग्लिश बोली जाती है. आप कोई और भाषा जानो या ना जानो, लेकिन अगर आप इंग्लिश जानते हैं तो दुनिया के किसी भी कोने में चले जाओ, you can survive there. You will communicate to each other there. You have no problem. That's why we have to learn English. Very good. Now the point is here, how can we learn English? Hum log English kaise sikhe? What is the process of it? I will tell you. We can learn English in very easy way, in natural method, you know. Aap batao, ek bachcha hota hai, usko to koi language nahi pata hai. लेकिन एक बच्चा होता है, उसको अगर हम तमिल सिखाएंगे तो तमिल बोलेगा, इंग्लिश सिखाएंगे तो इंग्लिश बोलेगा, अगर हिंदी सिखाएंगे तो हिंदी बोलेगा. लेकिन सबसे पहला काम वो क्या करता है? सुनता है. ही इज लिसनिंग लिसनिंग एंड लिसनिंग. वो बस सुन रहा है सुन रहा है सुन रहा है. उसके पापा क्या बोल रहे हैं, मम्मी क्या बोल रही है, दादी क्या बोल रही है, टीवी में क्या चल रहा है, वो बस कंटिन्यूअसली सुनता है एकदम ध्यान से. द फर्स्ट पॉइंट ऑफ आवर टॉपिक इज टू लिसन. You have to listen English properly. First thing you have to do. Now the question is, which type of listening we have to do? You can watch cartoons. You can watch short stories in English. Otherwise, you can listen the conversation of your favorite characters. अपने favorite characters के आप बातचीत को सुन सकते हैं, आप cartoon देख सकते हैं. In cartoon, there are very simple language is used because cartoon is made for the children. That's why their language is very easy. You can easily understand them. You can read short story also. Yeah, you can watch short story daily if you listening, then it will be very good for you. Now the benefit of listening is that you will get ideas, you will get new words. Slowly slowly you will understand them, what they are saying. पहली पहली बार आपको थोड़ा सा दिक्कत होगा कि वो क्या बोल रहे हैं, बट वेन विल यू कंसंट्रेट यू विल गेट अंडरस्टैंड वॉट दे आर स्पीकिंग. एंड दिस इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ योर लर्निंग इंग्लिश. द बिगेस्ट बेनिफिट ऑफ लर्निंग लिसनिंग इज दैट प्रोनंसिएशन. यू गेट क्लियर प्रोनंसिएशन. प्रोनंसिएशन मीन्स उच्चारण. किसी शब्द को हम लोग कैसे बोलते हैं उसको बोलते हैं उच्चारण, इंग्लिश में प्रोनंसिएशन. इफ यू डोंट नो द करेक्ट प्रोनंसिएशन ऑफ ए वर्ड और ऑफ ए सेंटेंस, देन समवन एल्स हु इज लिसनिंग यू, दे ही विल गेट रॉन्ग मीनिंग ऑफ योर सेंटेंस एंड योर वर्ड,
एंड दैट शुड नॉट हैपन, और ये नहीं होना चाहिए। आप कुछ और बोल रहे हो लेकिन अगर आपका प्रोनाउंसिएशन सही नहीं है तो सामने वाला कुछ और समझ लेगा उसका मीनिंग। इसलिए प्रोनाउंसिएशन शुड बी करेक्ट एंड इट ओनली बी करेक्टेड थ्रू लिसनिंग। अंडरस्टैंड? यस, वेरी गुड। नाउ बच्चा अब सुन लिया, अब सुनने के बाद वो बोलना स्टार्ट करता है। वो कैसे बोलना स्टार्ट करता है? एकदम तुतला के हकला के जैसे बोलता है, छोटा छोटा सेंटेंस, लेकिन वो बोलता है। इन द सेम प्रोसेस द सेकेंड पॉइंट ऑफ आवर लर्निंग इंग्लिश इज टू स्पीक इंग्लिश। यू हैव टू स्टार्ट विथ स्मॉल सेंटेंसेस और टू और थ्री वर्ड्स। आप तो दो या तीन शब्द से स्टार्ट कर सकते हो। Nobody is forcing you to speak complex word sentences. You can speak very simple words. I like, I play, I will go there, I will laugh, like this. Start with small sentences. And without hesitation, you can speak clearly. आप ये मत सोचो कि हम अगर गलत बोल देंगे तो वो क्या सोचेंगे। Nothing. It doesn't matter you are right or wrong. Only matters for you that you are speaking and you are trying continuously. राइट, यू आर ट्राइंग कंटिन्यूअसली। अगर आप कुछ गलती बोल दिए बोलते हुए और सामने वाला आपको बोल रहा है कि यहाँ पे ये नहीं, यहाँ पे ये होना चाहिए, दिस इज द पॉजिटिव साइड फॉर यू। अगर वो आपको गलती दिखा रहा है तो विश्वास कीजिए जिंदगी में आप फिर वो गलती कभी नहीं करेंगे। यू आर नेवर गोइंग टू रिपीट दैट मिस्टेक एंड यू विल रिमेंबर दैट फॉर योर होल लाइफ। दिस इज बेनिफिट, this is your benefit. Don't think he is interrupting me. Don't think like this. Listen, understand? Yes, very good. You can make a group of friends and tell them why whenever we will speak in English. आप जब कभी भी बात करोगे तो आप इंग्लिश में ही बात करना, नहीं तो अदरवाइज यू हैव टू पे फाइन फॉर दैट। नहीं तो आपको इसके लिए फाइन पे करना पड़ेगा। देन एवरी वन विल ट्राई टू speak in English. This is the benefit. Now, second was this, एक बच्चा बोलना सीख गया, अब उसको स्कूल भेजा जाता है। स्कूल में उसको क्या सिखाया जाता है? पढ़ना। Yes, the third point is to read. You read as much as you can. You can read short stories book, you can read comics, whatever you want you read. Daily. And do one thing while reading. Read loudly. Don't go for silent reading. If you read loudly, your whole body is participating in speaking English and you can speak fluently. And you can get focused on your work. And do one thing more. While you are reading, take out a notebook and a pen and write down all the words which meaning you don't know. Write down all the words and find out the meaning of that words. And remember that. पढ़ते टाइम आप एक काम करो, एक कॉपी लो, एक पेन लो, उसके बाद जब आप पढ़ रहे हो तो जितना भी डिफिकल्ट वर्ड्स या फिर ऐसे वर्ड्स आते हैं जिनके मीनिंग आपको नहीं आते हैं तो वो सारे डिफिकल्ट वो कॉपी में लिखो और उनके मीनिंग को सर्च करो एंड लर्न दैट, रिमेंबर दैट, उन सबको याद करो। यस, आई नो इट्स लिटिल बिट डिफिकल्ट टू कीप ऑल द वर्ड्स इन योर माइंड, बट बिलीव मी व्हेन द नेक्स्ट टाइम यू विल सी दैट वर्ड इन अनदर वे, यू विल रिमेंबर दैट वर्ड क्विकली, दैट द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड इज दिस, एंड यू कैन हैव टू नेवर फेस एनी प्रॉब्लम फॉर दैट। गेट इट? यस, वेरी गुड। Now you read. अब एक बच्चा पढ़ लिया, उसको पढ़ना सिखा दिया गया, अब वो पढ़ के क्या करता है? सोचता है, उसके बारे में सोचता है। Now we have to think in English. The next point is it, think in English. You can think any time, wherever you are, you start thinking. Just like you are play cricket and you are just playing. Then you can think, oh, the what a shot it is. He is bowling very fast. Catch, run. Oh, I missed it. Just think in English. It's obvious. ये एकदम सत्य है।
कि व्हेन यू आर रीडिंग, व्हेन यू आर स्पीकिंग, व्हेन यू आर लिसनिंग, योर माइंड विल रिस्पॉन्ड इन इंग्लिश. सबसे बड़ा मिस्टेक हम लोगों क्या होता है पता है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी थिंक इन हिंदी एंड वी ट्रांसलेट इट इन टू इंग्लिश. दिस इज रॉन्ग. वी हैव टू थॉट इन इंग्लिश, वी हैव टू थिंक इन इंग्लिश. हमको बस इंग्लिश में ही सोचना है, हिंदी में सोच के फिर उसका ट्रांसलेट नहीं करना है. दिस इज, आर यू गेटिंग दिस? यस, वेरी गुड. अब एक बच्चा सोचना सीख गया, सोचने के बाद उसको क्या सिखाया जाता है? लिखना. यस, वेरी गुड, लिखना. अब उसको लिखना सिखाना है तो वो लिखेगा क्या? व्हाट वी हैव टू राइट. यू कैन राइट या यू कैन पिक व्हाट एवर द टॉपिक. यू कैन पिक अ टॉपिक एंड राइट ऑन इट. राइट ऑन इट. नो बडी विल टेल यू ऑन विच टॉपिक यू हैव टू राइट. राइट ऑन इट. जस्ट व्हाट एवर यू वॉन्ट अबाउट योर पेरेंट्स, अबाउट योर फैमिली मेंबर्स, अबाउट योर फ्रेंड्स, अबाउट योर स्कूल, जस्ट राइट ऑन. एंड व्हेन यू विल राइट, देयर आर टू बेनिफिट्स ऑफ इट. फर्स्ट ऑफ ऑल यू गेट करेक्ट स्पेलिंग ऑफ एवरी वर्ड्स एंड योर हैंड राइटिंग विल बी इम्प्रूव्ड. योर हैंड राइटिंग विल बी इम्प्रूव्ड. This is the benefit of writing. You can write, just continuously write. Or daily, try to write daily one page. Daily कोशिश करो कि हमको एक पेज ना एक पेज लिखना ही है, वो भी खुद से. पहले पहले आप कुछ टाइम लेके लिखो, कुछ सोच के अच्छे से लिखो, लेकिन कुछ दिन के बाद जब आप habituated हो जाओगे तो कुछ दिन के बाद आप लिमिटेड टाइम में लिमिटेड वर्ड्स में लिखना स्टार्ट करो. आई हैव टू राइट इन दिस टॉपिक विद इन द गिवन टाइम. Is it? Yes. Last but not least, you have to get your goal and stay motivated. आपको अपना लक्ष्य तय करना है और हमेशा enthusiastic रहना है. No, I will do it. I will do it. You are watching my video now and you are filling with enthusiasm. आप में energy भर रहा है. अभी आप जाओगे और सारा वो काम कर दोगे जो मैंने कहा. All the things you are doing. But after 2 or 3 days, you will lose your motivation. You will lose your motivation and you will again sit down like nothing. This is not happen. This should not happen. ये नहीं होना चाहिए. Again you stand up and watch my video again and I will fill you with enthusiasm, with your energy. Understand? You are going to do this or not? Tell me. Yes, very good. Now, the benefit of learning English is that you can achieve your goal in very easy steps. If you're doing this step of learning English, within 2 or 3 months, you can be a good orator. And you can sign as a star. And this will be a moment of proud for you and your family members. Get it? Yes. All the very best and have a great time. Thank you.